एक कीड़ी का भरमार, देखिए कीड़ी का भरमार, ये पूरा आँखें में जाके कीड़ी बैठ जाता है। इसीलिए बाइक चढ़ते हैं तो चश्मा लगा के चढ़िए, नहीं तो आँख खराब होने का समस्या हो सकता है। सावधान हटिए, दुर्घटना घटी, इसीलिए चश्मा लगा के चलिए। ये हरियाली है, इसीलिए पूरा